गुड मॉर्निंग गाइस। आज है 8 दिसंबर। ठंड बढ़ चुकी है। कल मैं वॉक भी गई, मुझे थोड़ी ठंड लगी तो इसकी वजह से थोड़ा जुकाम है। तो आज मैंने वॉक स्किप किए हैं और नॉर्मल रूटीन में मैं मॉर्निंग में लेती हूँ फ्रूट्स। बट आज तो जैसे आपको पता है कि मैं गई थी पंजाब और हरियाणा, लाइक मैं महके और मेरे ससुराल में। तो ये वहाँ से मैं लेके आई हूँ। मम्मी पापा ने दोनों ने भेजा पंजीरी और घर का गजरेला। तो सुबह की चाय के साथ ये दोनों का थोड़ा थोड़ा आनंद लेंगे और दिन की शुरुआत करेंगे अच्छी सी स्नैक के साथ। तो गाइस तबीयत थी ख़राब, बाकी दिन शूट नहीं किया। मिलते हैं कल। गुड मॉर्निंग गाइस, टुडे इज़ 9 दिसंबर। कैसे हैं आप सब? होप सो सब अच्छे होंगे। चलते हैं वॉक पे, आइए। हाय गाइस, तो वॉक से मैं आ चुकी हूँ वापस। अभी थोड़ा बैठ के धूप सेक रही हूँ। ये बहुत अच्छी बात है कि मेरे घर में सुबह ये चढ़ती हुई धूप आती है। आप देख पा रहे हैं कि बेडरूम में कितनी अच्छी धूप आ रही है। तो थोड़ी सी धूप सेक रही हूँ और साथ में अपना नारियल पानी पी रही हूँ। इट्स रियली वेरी रिफ्रेशिंग। होता है ऐसा अक्सर, दिल ये किसी को देकर लगता सी है सारा शहर। तो गाइस अब बज चुके हैं शाम के 6। जैसे मैंने बताया था कि तबीयत मेरी ठीक नहीं थी, तो मैं क्लिनिक से थोड़ा जल्दी आ गई थी। आके रेस्ट किया और उठने के बाद मुझे लगी भूख, तो मैंने बनाई चाय। तो गाइस चाय पीते पीते मैंने की ये मूवी एंजॉय। थोड़ी ठंड हो रखी थी तो ब्लैंकेट लेके सोफे पे मैंने ये टाइम अच्छे से स्पेंड किया और फिर की डिनर की तैयारी। तो गाइस पूरा दिन घर रहने के बाद मेरा मन नहीं लग रहा था, तो मैंने अपने हस्बैंड को बोला कि थोड़ा गेड़ी मारने चलते हैं। तो बस थोड़ा राउंड लगाया आसपास के एरिया का और आके रेस्ट किया और सो गए। तो यहाँ करते हैं हम ब्लॉग का एंड। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब। बाय बाय।